नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वेदांत। आप देख रहे हैं टेक पॉइंट चैनल। तो दोस्तों आज हम करने वाले एचपी के एक लैपटॉप की अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों करते हैं उस लैपटॉप की अनबॉक्सिंग और देखते हैं बॉक्स कंटेंट क्या है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। I got broads in Atlanta, just took the lean in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacies,